नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त में। मैं डॉक्टर सोनू आज आपको बताने वाला हूँ नो ब्लॉक ड्रॉप के बारे में, जिसका यूज किया जाता है नवजात शिशुओं में। अगर आपके घर में भी कोई नवजात शिशु है और उसको नज़ला जुखाम खांसी की समस्या रहती है, तो आप हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको नो ब्लॉक ड्रॉप के बारे में, इसकी डोज के बारे में और इसके उपयोग के बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो चालू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलें। और आपको नवजात शिशुओं के बारे में किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो भी आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं। आइए अब बात कर लेते हैं नो ब्लॉक ड्रॉप के बारे में। यह ड्रॉप आपको 15 ml में मिल जाती है और इसकी कंपनी जो होती है वो होती है मैनकाइंड फार्मा। और इस ड्रॉप को लेने के लिए आपको किसी भी डॉक्टर के पर्चे या पर्ची की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसे आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन आप कोई भी नवजात शिशुओं में ड्रॉप या सिरप का यूज करते हैं तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह और फार्मासिस्ट की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। और इसमें जो साल्ट पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं पैरासीटामोल, फेनिलाफाइन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोराफेनामाइन मेंटेन ड्रॉप। अगर आप अपने बच्चे को इसकी 30 बूंद ड्रॉप देते हैं तो इसमें पैरासीटामोल आईपी की मात्रा जाती है 125 mg एंड फेनिलामाइन हाइड्रोक्लोराइड की मात्रा जाती है 2.5 mg एंड क्लोराफेनामाइन मेंटेन की मात्रा जाती है 1 mg। मान लीजिए आपके घर में कोई 1 दिन से लेके और 15 दिन तक का बच्चा है और उसको नज़ला हो जाता है, जिसके कारण आपके बच्चे को सांस नहीं आता है, बच्चे की नाक बंद हो जाती है, बच्चा रात को रोता बहुत है नज़ले के कारण, तो आप नो ब्लॉक ड्रॉप का यूज कर सकते हैं। क्योंकि नो ब्लॉक ड्रॉप जो होती है यह नाक की समस्या, नज़ले की समस्या या आपके बच्चे को बुखार हो जाता है या आपके बच्चे को खांसी हो जाती है, तो आप नो ब्लॉक ड्रॉप का यूज कर सकते हैं। क्योंकि नवजात शिशु जो होते हैं उनमें नो ब्लॉक ड्रॉप के रिजल्ट अच्छे हैं। अगर आपके घर में भी कोई नवजात शिशु है, अगर नज़ले से परेशान है, बच्चे की नाक बहने लगती है या नज़ले के कारण बच्चे की आंखों से पानी आने लगता है और बच्चा बहुत रोता है या बच्चे को बुखार हो जाता है, बच्चों को बहुत तेजी से बुखार चढ़ता है या बच्चा हाथ पैरों में दर्द के कारण रोता है, बच्चा हाथ पैर बहुत हिलाता है या आपका बच्चा रात को रोता बहुत है, तो आप नो ब्लॉक ड्रॉप का यूज कर सकते हैं। क्योंकि यह नवजात शिशुओं की सबसे अच्छी एंड बेस्ट ड्रॉप है। इसकी डोज जो होती है वो होती है, देखिए इस पर लिखा हुआ भी है, जैसे कि आपके घर में कोई 1 दिन से लेके 6 महीने तक का बच्चा है तो आप 2 ml दे सकते हैं। लेकिन मैं जो आपको डोज बता रहा हूँ आप इस प्रकार से भी दे सकते हैं। जैसे कि आपके घर में कोई 1 दिन से लेके 15 दिन का बच्चा है और उसको नज़ला जुखाम खांसी की समस्या है या आपका बच्चा रोता बहुत है, तो आप 5 से 7 बूंद सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। या 15 दिन से लेके 1 महीने तक का बच्चा है तो आप 8 से 10 बूंद सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं हल्के गुनगुने पानी से। अगर आपके बच्चे को इन सब समस्याओं का समाधान चाहिए तो आप एक बार नो ब्लॉक ड्रॉप का यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलें।